गाड़ी का टाइमिंग बेल्ट टूट गया था और इसमें जो है 2 एचएलए जो है टूटा हुआ है। इसके अंदर देख रहे हैं ये एचएलए टूटा हुआ है और ये पूरा जो है कैम सब जो मैं निकाल रहा हूँ। एक चीज़ बता रहा हूँ, ये इनटेक है, ये आई से इनटेक होता है और यहाँ पर ई से एक जॉस आता है जो कि 4 नंबर है और ये वाला कैप जो है इसी साइड में लगता है क्योंकि ऑयल का ये प्रेशर रहता है इधर साइड में। ठीक है। यहाँ पर 4 पीस लगता है और आगे एक मेन रहता है। इसको खोलने के लिए दोस्तों आपको टाइमिंग का जो है बेल्ट है ये उतारना होता है। ये अपना जो हवा का जो प्रेशर है ये वैक्यूम पंप जो है खोलना होता है और यहाँ पर ये जो अपना पावर स्टेयरिंग का पंप है इसको भी निकाल कर साइड में करना होता है और उसके बाद ये सारा चीज़ जो है ये खोलना होता है और खोलने से पहले ये कैम को लॉक करके लेना होता है। 10 नंबर का बोल्ट यहाँ लगता है यहाँ पर। और ये सारा जो चिड़िया है इसमें का देखता हूँ मैं खोल के पूरा क्या है कैसा है। बाकी जो है सारा खोल रहा हूँ मैं। और इसमें दोस्तों क्या होता है, ये बोल्ट जो है काफ़ी जल्दी टूटता है क्योंकि बेल्ट जब ख़राब होता है तो इसका बोल्ट भी कई सारा टूट जाता है और ये जो कैप होता है कैप भी कई सारा टूट जाता है इसमें। तो अभी मैं इसका जो है कैम सब एक साइड का निकाला हूँ जो कि ये एग्जॉस्ट के साइड में रहता है और मेन कैम जो है इसके साइड में रहता है, इंगलेट के साइड में। तो इसको भी मैं निकालेगा। ओके खलास रख का पहला बर्फ हुआ क्या ला खलास। आएगा जी इतना है हैंड। तो अभी ये भी कैम निकाल के मैं ले लिया हूँ, देख सकते हैं पूरा ये रखो भी ना। अरे वाह। तो अभी दिखाता हूँ मैं आपको, ये वाला चिड़िया जो है इसका टूटा हुआ है, ये देख रहे हैं ना। ये अपना 3 नंबर पिस्टन का है ये, देख रहे हैं। और यहाँ पे ये भी है, ये 2 चिड़िया इसके अंदर टूटा हुआ है। बाकी इसमें सारा चिड़िया हम चेक करेंगे अभी। ये देख सकते हैं टूट गया ये टाइमिंग बेल्ट टूटने के बाद ऐसा प्रॉब्लम हुआ है इसके अंदर। और गाड़ी हमने सेकेंड हैंड टाइमिंग लगा के चेक किया है तो गाड़ी जो है हैंटिंग कर रहा था, यानी कि मिस फायर कर रहा था। एक पिस्टन इसका काम नहीं कर रहा था।